भारत में 10 लाख में आने वाले 3 ऐसे ट्रैक्टर बताता हूँ जिनमें लुक और पावर दोनों ही दमदार मिलते हैं। नंबर 1 महिंद्रा 475 DI। ये ट्रैक्टर आता है 42 HP पावर के साथ, मजबूत बॉडी और शानदार माइलेज, छोटे और मीडियम किसानों के लिए परफेक्ट। नंबर 2 स्वराज 744 FE 48 HP पावर, शानदार माइलेज और किसानों की पहली पसंद। नंबर 3 को देखने से पहले आपको भी फ्री में 2250 रुपए का बोनस चाहिए, तो बायो की लिंक पर क्लिक करके इंस्टॉल पर क्लिक करके लॉगिन करना है, फिर कैशिंग ऐप को डाउनलोड करके फिर से लॉगिन कर लेना है, फिर आप जीते हुए 2250 रुपए को तत्काल विड्रॉ कर पाओगे। नंबर 3 जोहन डियर 5050D 50 HP दमदार इंजन, एडवांस टेक्नोलॉजी, भारी काम के लिए बेस्ट।